गुड मॉर्निंग। मैं आप सभी के साथ सूरज पत्र और हम सभी हैं यहाँ पे मारुति सुजुकी शोरूम में। और आज बहुत ही ख़ास दिन है क्योंकि हम सभी आए हैं यहाँ पे। कुछ खास हो रहा है आज। स्पेशली अगर बताना चाहूँगा तो यहाँ पे आज एक न्यू कार आ रहा है हमारा फैमिली में, हमारा टीम में। और जो उसको अचीव किए हैं, जो इसको परचेस कर रहे हैं और कोई नहीं, हमारे ग्रेट मेंटर आयरन लेडी ऑफ सर मिसेस सुनीता मैम। तो बहुत ज़्यादा हम एक्साइटेड हैं, बहुत ही ज़्यादा फन होना है आज। और सबसे अच्छा बात है कि यहाँ पे एक वो लेडीज़ होकर उसको ले रहे हैं, तो वहाँ से हम बहुत कुछ सीख रहे हैं। बहुत जल्द हम भी यहाँ से लेने वाले हैं, इतना टारगेट लगा चुके हैं। तो आप सभी हमारे साथ बने रहिए और हमारे साथ देखते रहिए आज हम क्या क्या कर रहे हैं। और मैं आपको सारा चीज़ यहाँ पे दिखाऊंगा डिटेल में। थैंक यू सो मच। जैसा भी हो सफर, कैसी भी हो डगर, जैसा भी हो सफर, कैसी भी हो डगर, let's run, let's fly, let's bring the world together. Let's change the world together. यारो सुन लो जरा, यारो सुन लो जरा। रुकते नहीं, चलते रहते हैं, ख्वाहिशों में ढलते रहते हैं। रुकते नहीं, चलते रहते हैं, ख्वाहिशों में ढलते रहते हैं। ख्वाहिशें कभी खोने ना दे, सपने वही जो सोने ना दे। ख्वाहिशें कभी खोने ना दे, सपने वही जो सोने ना दे। मस्ती में झूमेंगे, नाचेंगे, गाएंगे, हर खुशियाँ आसमां से लाएंगे। सारा जहां कर तुम साथ हो। घर घर को रोशन करना है, नहीं अंधेरों से डरना है। घर घर को रोशन करना है, नहीं अंधेरों से डरना है। ख्वाब ये सच कर देंगे हम, यारों मिलके चलेंगे हम। ख्वाब ये सच कर देंगे हम, यारों मिलके चलेंगे हम। दुनिया को बदलेंगे, तारों सा चमकेंगे, जीना है क्या ये दिखलाएंगे। सारा जहां कर तुम साथ हो। जैसा भी हो सफर, कैसी भी हो डगर। Let's run, let's fly, let's bring the world together. Let's change the world together. मजा आ रहा है आज। कार सेलिब्रेशन हो रहा है सुनीता मैम का, और क्या चाहिए।
बहुत जल्द हमारा करेंगे कार सेलिब्रेशन। और ये हैं हमारे गुरुजी जिनका कार सेलिब्रेशन हो चुका है और बहुत जल्द करेंगे कार।